Hi guys, a very good evening. Today I'm going to start the topic on legal reasoning for this class on SmartKira. I am Rohit Sharma. I'm a pass out from National Law University, Punjab. And today we are going to do some questions on contempts of court, juvenile justice, the new amendments made in the Specific Relief Act, and a little bit of more questions. So, देखिए जो ये classes हैं ये solely आपके CLAT 2020 तक जो चलेंगी या next CLAT 21 के लिए भी जो चलती रहेंगी. पहले हैं ये CLAT 2020 के लिए. Important topics जो हैं वो CLAT 2020 के लिए यहाँ पे discuss हो रहे हैं. तो without wasting time, I guess I should start with it. And the passage number one deals with the contempt of court acts, which is in news due to the Prashant Bhushan case. So I will give you time for reading, in which you can read with your own convenience. And I'll just scroll it. And then in the question section, I'll take over. So contempt of court basically is the contempt of court for civil or criminal contempt. India mein do type ka hota hai. Aur usi ko yahan par puri tarike se mention kiya gaya hai. सेक्शन टू कंटेम्प्ट दो टाइप का है, जैसे मैंने आपको बताया सिविल और क्रिमिनल. तो काइंडली आप लोग इसे रीड करें. क्रिमिनल कोई भी ऐसा कंटेम्प्ट होता है जो स्कैंडलाइज करता है, प्रिजुडाइज करता है, इंटरफेयर करता है वर्क ऑफ जुडिशरी के साथ. और हाई कोर्ट का मतलब कोई भी ऐसा हाई कोर्ट होता है जो स्टेट और यूनियन टेरिटरी के लिए होता है एंड इंक्लूड्स द जुडिशियल कमिश्नर इन एनी यूनियन टेरिटरी. ठीक है, तो ये कंटेम्प्ट का कोर्ट है. लिमिटेशन पीरियड भी इसके अंदर दिया हुआ है. इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं अभी हमें आने वाले हैं, तो काइंडली आप लोग रीड कर लें. एक बार फिर मैं दोबारा आप लोगों के लिए स्क्रॉल कर देता हूं इसको. सो आई गेस इट्स फाइन. अगर आप लोगों को प्रॉब्लम हो रही हो तो आप काइंडली पॉज करके स्क्रीन को देख सकते हैं. ठीक है, सो द फर्स्ट क्वेश्चन दैट कम्स इज आनंद इज अ सीनियर एडवोकेट इन द हाई कोर्ट ऑफ दिल्ली. क्रिटिसाइजेस सम ऑफ द डिसीजंस ऑफ द हाई कोर्ट ऑफ दिल्ली एंड क्वेश्चंस द मॉनिटरी इंटेग्रिटी ऑफ द जजेस ऑफ द दिल्ली हाई कोर्ट एज सम डिसीजंस ऑफ द कोर्ट वर क्लियरली ओवरटर्न्ड बाय सुप्रीम कोर्ट इन द पास्ट मंथ. Delhi High Court charges him with criminal contempt. Decide the legal validity of the action of the High Court. So the questions in the first class are going to be very easy with simple valid, invalid options. And the third option and the fourth option will be a constant one, which is none of the above. So kindly state, valid, invalid, decision is invalid because the High Court does not have proper power to initiate contempt action and none of the above. So in this case, if you can clearly see that what should be your answer? What should be your answer? Okay. So I'll pause. You can pause the video here to think more, but I will proceed. The answer here is that the charge of the High Court will be valid. Then the number one reason for this is that, if I may use my pen, he criticizes some of the decisions of the High Court of Delhi. यहाँ तक ये सब ठीक है, but then he questions the monetary integrity just on the basis that some decision of the court have been overturned. So jo word hai yahan pe wo major word hai ki overturn. Just agar hum supreme court ke decisions ko overturn kar rahe hain to iska matlab ye to nahi hai na ki high court ke aap judges ki monetary integrity pe hi question utha do, ya high court ko high court ki integrity pe hi aap question utha do. Wo use scandalize karna aur defame karna ho jata hai, jaise ki hamare chapter ke andar likha hua hai. So iske andar fir aapka answer jo hai wo banega, आपका आंसर बनेगा कि दैट द थिंग इज नॉट इन द प्रॉपर लाइट ऑफ फैक्ट्स एंड ही शुड बी हेल्ड
he should be held guilty and he should be held he should be charged. In this question it's he should be charged. ठीक है, तो पैसेज का हमने यहाँ पे दे लिया है कि सेक्शन 2C जो है वो क्रिमिनल कंटेंप्ट में डिफाइन करता है स्कैंडलाइजेस और टेंस टू स्कैंडलाइज और लोअर्स और टेंस टू लोअर द अथॉरिटी ऑफ द कोर्ट. सो ऑप्शन ए इज राइट एंड द हाई कोर्ट ऑफ दिल्ली कैन चार्ज हिम. राइट, नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन. मोहन इज फाइटिंग अ केस इन द डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ऑफ शिमला. ही क्रिटिसाइजेस द जजमेंट ऑफ द मजिस्ट्रेट एंड यूजेस फिल्दी लैंग्वेज इन द प्रोटेस्ट. हाई कोर्ट इनिशिएट्स अ कंटेंप्ट एक्शन अगेंस्ट हिम. इज द डिसीजन वैलिड इन द आईज ऑफ लॉ. तो हाई कोर्ट जो है उसने डिसीजन लिया है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के केस के ऊपर, तो आप लोग मुझे बताएं कि क्या ये वैलिड है या नहीं है. ठीक है, इज द डिसीजन वैलिड इन द आईज ऑफ लॉ. सो जिनको और सोचना है वो पॉज कर दे वीडियो यहाँ पे, और जिनका आंसर आ गया है वो काइंडली प्रोसीड करें. तो इसके अंदर जो आपका डिसीजन है वो है वैलिड. ठीक है, यहाँ पर देखो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट तो एक्शन ले ही नहीं सकता क्योंकि पावर ऑफ कंटेंप्ट का ऑप्शन हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के पास है. तो ऑप्शन ए जो है इसके अंदर मेंशन है. ठीक है, यहां पर डिफाइन करते हैं कोर्ट की पावर्स को कि उसने बहुत ही फिल्थी लैंग्वेज में यूज किया, पावर ऑफ द कोर्ट को उसने डिमीन किया, इस कारण से उसके खिलाफ ये जो चीज है कंटेंप्ट एक्शन वो यूज हो सकता है. ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए. इसका आंसर मैंने आपको पिछली एक्सप्लेनेशन में ही दे दिया है. Contempt of Courts Act gives power to act against individuals to which of the following? District Court, Supreme Court, High Court, both B and C. So, इसके अंदर आपने जैसे clearly mention किया हुआ है passage के अंदर भी, और वो passage से यहाँ पे question उठाया गया. Article 129 और 215 के अंदर directly power दी गई है Supreme Court और High Court को कि वो contempt of court का action जो है वो ले सकते हैं. ठीक है, तो अब हम next question पर चलते हैं. ठीक है, बोथ कोर्ट्स हैव द पावर सो वी डोंट हैव टू वेस्ट टाइम ऑन इट. वो ऑप्शन में दिया हुआ है आर्टिकल 129 और 215. माधव रन्स ग्रोसरी बिजनेस इन द मार्केट एरिया ऑफ भिंडी बाजार अलोंग विद हिज हाउस. हिज ऑक्यूपेशन इज क्लासिफाइड एज इलीगल बाय द हाई कोर्ट एंड कंस्ट्रक्टेड एरिया इज डिमोलिश्ड. विद द मेंबर्स ऑफ द लोनावाला पार्टी फॉर जस्टिस ही बिल्ड्स अनदर कंस्ट्रक्शन. और इस कंस्ट्रक्शन को हाई कोर्ट बोल देते हैं कि ये जो कंस्ट्रक्शन है ये इलीगल है. और अब हाई कोर्ट का कंटेम्प्ट एक्शन लगता है ड्यू टू हिज एक्ट. तो क्या ये जो एक्ट है जो हाई कोर्ट ने जैसे उसका एरिया डिमोलिश किया और उसने वापस से वो घर नहीं बनाया, उसने एक नया घर बनाया वहां पे, तो क्या ये एक वैलिड जो हाई कोर्ट है क्या उस पर कंटेम्प्ट एक्शन लगा सकता है? वैलिड इनवैलिड या हाउस डिमोलिश नहीं हो सकता है क्योंकि आर्टिकल 21, क्योंकि माधव उसमें रह भी रहा है उस घर के अंदर, तो आर्टिकल उसका राइट टू लाइफ चला जाएगा. तो व्हाट शुड बी द आंसर? जिन्होंने आंसर पे टाइम लगाना है वो पॉज कर ले और बाकियों के साथ मैं आगे चलता हूं. ठीक है, तो आंसर जो है वो इस केस के अंदर आपका आएगा क्लियरली वैलिड, क्योंकि जैसे उसने एक ऑर्डर बनाया अपना, ऑर्डर था कि हाउस जो है वो इलीगल है और काइंडली आप उसको डिमोलिश करो, और को डिमोलिश कर दिया गया. उसके बाद भी उसने उसकी अवमानना करते हुए नया हाउस वहां पर खड़ा कर दिया. तो ये ऑप्शन ए आता है यहाँ पे. इट इज अ कंटेम्प्ट ऑफ द ऑर्डर ऑफ द हाई कोर्ट एंड ऑप्शन ए इज द राइट आंसर. यहाँ पर देखिए एक बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है. विच आर्टिकल्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन डील विद द कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट? 129, 215, बोथ ए एंड बी, 128. तो इसका आंसर बहुत सिंपल है, इसका आंसर सी है. 129 सुप्रीम कोर्ट और 215 हाई कोर्ट की पावर्स के साथ यहाँ पर डील होता है, कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट यहाँ पर डील होता है. देखिए क्लियरली मेंशन इन द पैसेज. विच अकॉर्डिंग टू द पैसेज विच सेक्शन ऑफ द कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट डील्स विद लिमिटेशन? तो ये लास्ट पैसेज में आप अगर हम देख सकते हैं तो लास्ट में दिया हुआ है आराम से. यहाँ सेक्शन नंबर आपका 20 है, जो 20 सेक्शन 20 है वो लिमिटेशन एक्ट के साथ डील करता है. सेक्शन 20 ऑफ द कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट्स एक्ट ये डायरेक्टली डील करता है लिमिटेशन के साथ. अब हम यहां पर देखते हैं हाई कोर्ट ऑफ मद्रास एक इनिशिएट करना चाहता है क्रिमिनल कंटेंप्ट एक्शन अगेंस्ट मिस्टर रॉजर्स 20 months after the defamatory scandalous आर्टिकल्स वर पब्लिश्ड बाय हिम इन हिज जर्नल. इज द डिसीजन वैलिड इन द आईज ऑफ लॉ? देखिए इसके अंदर जो चीज है इसके अंदर होगा कि द डिसीजन विल बी इनवैलिड. बिकॉज देखिए लिमिटेशन पीरियड का जो पैराग्राफ में दिया हुआ था वो बोला गया था कि एक साल तक आप कर सकते हैं. अब उस पर्सन ने 20 मंथ्स के बाद किया, यानी कि 12 मंथ्स तक वो कर सकता था हाई कोर्ट, लेकिन उसने किया 20 मंथ्स के अंदर. तो यहां पर जो है लिमिटेशन पीरियड जो है वो आप क्रॉस कर जाते हैं और यहां पर ये एक्शन जो है हाई कोर्ट नहीं ले सकता है. ठीक है, क्योंकि लिमिटेशन एक्ट का मतलब ही होता है कि आप कब तक फाइल कर सकते हैं. अब हम आते हैं क्वेश्चन पर, नेक्स्ट क्वेश्चन पर. विच सेक्शन ऑफ द कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट एक्ट डिफाइंस द पावर ऑफ द हाई कोर्ट टू पनिश कंटेंप्ट
ऑफ इट्स सबऑर्डिनेट गुड्स. तो ये भी आपको पैराग्राफ में डायरेक्टली दिया हुआ है, पैराग्राफ में डायरेक्टली लिखा हुआ है कि क्लियरली मेंशन द पैसेज एंड ऑप्शन नंबर डी दैट इज सेक्शन नंबर 10 जो है वो हाईकोर्ट को पावर देता है कि अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में या जुडिशियल मैजिस्ट्रेट के सामने या मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट को अगर आप फिल्टी लैंग्वेज यूज कर रहे हैं या आप उसके खिलाफ गलत लैंग्वेज या भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, स्कैंडलाइज कर रहे हैं लोअर कोर्ट्स को, सबऑर्डिनेट कोर्ट्स को, तो वहां पर हाईकोर्ट अपनी पावर यूज करते हुए सेक्शन 10 के अंदर उनको चार्ज कर सकता है पावर ऑफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट के द्वारा. ठीक है, अब हम यहां देखते हैं क्वेश्चन. रमेश पब्लिशेस स्कैंडलस कंटेंट अगेंस्ट द डिसीजन ऑफ द जुडिशियल कमिश्नर इन यूटी ऑफ पॉन्डिचेरी, कैन ही बी चार्ज अंडर द कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट बाय द हाईकोर्ट ऑफ मद्रास. तो यहां पर आपको डिसीजन ये लेना है कि यूटी में आता है वो, यूटी है यूनियन टेरिटरी ऑफ पुडुचेरी, क्या मद्रास का हाईकोर्ट चार्ज कर सकता है, हाईकोर्ट ऑफ मद्रास चार्ज कर सकता है पुडुचेरी के यूटी केस को. तो द आंसर इज येस, नो. नो सिंस इट्स अ यूटी एंड कम्स अंडर द सेंट्रल लॉ, ओनली सुप्रीम कोर्ट कैन डू द सेम, नन ऑफ द अबव. तो यहां पर देखिए आपका आंसर है बहुत ही क्लियर, जिसको यहां पे सोचना है वो पॉज कर ले वीडियो को. यहां पर आपका आंसर बहुत ही क्लियर है, आंसर है इसका ए. आंसर इसका ए इसलिए क्योंकि हाईकोर्ट मीन्स हाईकोर्ट ऑफ द स्टेट और यूनियन टेरिटरी एंड इंक्लूड्स द कोर्ट ऑफ जुडिशियल कमिश्नर इन एनी यूनियन टेरिटरी. तो देखिए यूनियन टेरिटरीज जो है वो कोई सुप्रीम कोर्ट से डायरेक्टली गवर्न नहीं होती है. चंडीगढ़ का कोर्ट तो जैसे पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट के अंदर ही आता है, उसी प्रकार से दिल्ली का हाईकोर्ट भी, दिल्ली भी यूटी है, दिल्ली भी हाईकोर्ट के अंदर ही आता है, उसी प्रकार से पुडुचेरी का भी हाईकोर्ट ऑफ मद्रास के अंदर आता है, चेन्नई हाईकोर्ट के अंदर, और उसे पूरी तरीके से डील करने की पावर है इस केस को, और ये पैसेज में डायरेक्टली मेंशन किया हुआ है. ठीक है, सो अब हम नेक्स्ट केस में चलते हैं. कई लोगों को भी ऐसा लग रहा होगा कि सर पैसेज जो है वो हमने पैसेज जो है वो जिसे कह सकते हैं आप कि सर पैसेज हमारा हमने बहुत जल्दी नहीं पढ़ पाते हैं, उसको आपको जल्दी पढ़ना पड़ेगा अगर आप मार्क्स स्कोर करना चाहते हो. ठीक है, सो नेक्स्ट सेक्शन पे हम चलते हैं. वेरी इजी क्वेश्चन. Under Section Dash of the Contempt of Courts Act, criminal contempt has been defined as a publication of any matter, spoken or written, or by signs or visible representation or otherwise of any matter or the doing of any other act. तो इसमें directly passage से ही आपने पूछ लिया गया कि criminal contempt act को कौन से section में define किया गया. तो अगर हम देखेंगे तो section ऊपर passage में बहुत easily mentioned था कि section 2C के through उसको mention किया गया है. Option C इसमें right answer है. ठीक है, पैसेज नंबर 2 पर अब हम चलते हैं. ये आपका डील करता है जुवेनाइल जस्टिस के साथ. तो जुवेनाइल जस्टिस जो है, हु इज अ जुवेनाइल, जो 18 साल से कम का हो, राइज हुए हैं इनके केसेस, और अब इसके ऊपर आप पैराग्राफ शांति से पढ़ सकते हैं. तो काइंडली आप लोग पढ़ लें. और उसके बाद एक शॉर्ट में आप क्वेश्चंस करें. I guess आपने पढ़ लिया है, और मैं एक बार दोबारा आपके लिए जो सेक्शन है वो मैं खोल देता हूं.
जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड ये डिसाइड करेगा कि क्या होगा और क्या नहीं होगा, कौन सा चाइल्ड एडल्ट के तौर पर ट्रीट किया जाएगा। सो हम क्वेश्चन पे चलते हैं। आई होप आपने पढ़ लिया हो इसको प्रॉपरली, नहीं पढ़ा है तो आप पॉज करके पढ़ सकते हैं और आप वापस भी जा सकते हैं क्वेश्चन करने से पहले। रोहन एज 12 इयर्स इज प्लेइंग विद सम ऑफ दिस नियर बाय चिल्ड्रन। ही लाइट्स अप अ फायर बॉल सो दैट दे कैन एनेक्ट अ सीन फ्रॉम एवेंजर बट इट एनगल्फ द नियर बाय फॉरेस्ट कंप्लीटली इन फायर। ही इज पार्डन्ड बाय द कोर्ट ऑफ लॉ इज द डिसीजन वैलिड इन द आईज ऑफ लॉ। एवेंजर मूवी की तरह वो एक फायर बॉल बनाना चाहता है, 12 साल का है। अब कोर्ट ने उसको पार्डन कर दिया है जबकि उसके फायरबॉल बनाने से पूरे फॉरेस्ट में आग लगी है और नुकसान हुआ है। तो इज द डिसीजन वैलिड इन द आईज ऑफ लॉ? वैलिड, इनवैलिड? इनवैलिड एट द ग्रेविटी ऑफ द क्राइम इज इंटेंस। आग लगाना एक बहुत बड़ा ऑफेंस है तो इनवैलिड है, या पार्डन वैलिड है? तो इस केस के अंदर देखिए पार्डन जो है वो वैलिड रहेगी बिकॉज सेक्शन 83 जो है आईपीसी का वो कहता है कि 7 से 12 साल तक का कोई भी ऑफेंस नहीं माना जाएगा अगर उसके पास मेच्योरिटी नहीं आई है नेचर और कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ इस एक्ट को फॉलो करने की। अब वो पर्सन तो बेचारा अपना एवेंजर्स का फायरबॉल बना रहा था, उसे ये नहीं पता था कि फॉरेस्ट में फायर लग जाएगी उस चीज से। ही वाज जस्ट इंटरेस्टेड इन हिज फायरबॉल। सो ऑप्शन ए यहाँ पर उसका राइट आंसर बनता है। ठीक है, अब सिंपल सा क्वेश्चन है, जेजे एक्ट में कौन सा पर्सन है, क्या उसकी एज है जहां से नीचे वो राइट और रॉन्ग नहीं कंसिडर करा जा सकता और वो जुवेनाइल ट्रीट किया जाएगा? ठीक है, तो यहां पर आंसर आपका क्लियरली मेंशन है, आंसर नंबर बी है, क्लियरली मेंशन है इन पैसेज के अंदर कि 18 साल से कम बच्चे को जुवेनाइल ट्रीट किया जाएगा। 18 साल से जो कम बच्चा है उसको जुवेनाइल ट्रीट किया जाएगा जस्टिस जेजे बोर्ड द्वारा। ठीक है, राम सिंह इज 17 इयर्स ऑफ एज एंड हैज कमिटेड एन एक्ट ऑफ रेप ऑन हिज नेबर नेहा। कैन ही बी ट्राइड एज एन एडल्ट इन द कोर्ट ऑफ लॉ? डिसाइड विद द हेल्प ऑफ पैसेज। Yes, no, he cannot be tried as an adult, age is 18 years, none of the above. ठीक है, जिनको क्वेश्चन देखना है वो क्वेश्चन देख सकते हैं। The answer is that जुबेनाइल जस्टिस बोर्ड ने ये ट्राई किया 18 साल से कम बच्चों को जुबेनाइल ट्रीट किया जाएगा, लेकिन कुछ जुबेनाइल ऐसे हैं जो क्राइम रेप मर्डर करते हैं। आप सबको याद होगा राम सिंह का केस जिसने, और यहाँ पे एक पर्सन था केस निर्भया कांड में जो 16-17 साल का था और जिसको सीविंग मशीन देके छोड़ दिया गया। तो 16 से 18 साल तक के जो भी लोग हैं अगर वो रेप मर्डर जैसे हीनियस ऑफेंसेस करते हैं तो उनको उनके नेचर के हिसाब से समझ के कि उनको दिमाग था कि वो क्या करने वाले हैं, उनको एडल्ट की तरीके से ट्रीट किया जाएगा। तो यस, द कोर्ट कैन ट्राई हिम एज एन एडल्ट इन द केस। ठीक है, अब हम यहाँ देखते हैं रमेश डज द एक्ट ऑफ थेफ्ट व्हिच कैरीज अ सेंटेंस ऑफ 3 इयर्स। रमेश इज अ माइनर एंड इज कवर्ड अंडर द जेजे एक्ट। इन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग क्लासिफिकेशंस इज एक्ट विल कम? पिटी, सीरियस, हीनियस, नन ऑफ द अबव। देखो इसमें क्लासिफिकेशन सीधा पैसेज के अंदर दिया हुआ है, तो जो 3 साल से कम तक की सजा है वो पेटी ऑफेंसेस के अंदर आती है, तो इसका आंसर होगा डायरेक्टली इसमें सीरियस ऑफेंसेस तक के लिए आती है। तो 3 साल से ऊपर तक की जो सजा है, ठीक है, which carries a sentence of 3 years, तो यहाँ पे ये PT offences के अंदर आएगा, serious offences के अंदर नहीं आएगा, PT offences के अंदर ही आएगा। ठीक है, तो हम इसको आगे करते हैं, PT offences के अंदर ही आता है। Rollo commits the murder of an individual and is charged with section 302 IPC, यानी कि एक serious offence. What is the punishment limit of the offences which are described as heinous offences under the JJ Act? मतलब एक बहुत ही उसने heinous offence किया क्योंकि उसने किसी को मर्डर कर दिया है। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर सी आता है, मिनिमम 7 इयर्स एंड अबव को हीनियस ऑफेंसेस की कैटेगरी दी गई है, तो वो वहां पर फॉल करते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। रोलो स्लैप्स एन इंडिविजुअल एंड इज चार्ज्ड विद एन असॉल्ट अंडर आईपीसी व्हिच इज अ पेटी ऑफेंस। व्हाट इज द पनिशमेंट डिफरेंट ऑफ द ऑफेंसेस व्हिच आर डिस्क्राइब्ड? ठीक है, तो यहां पर क्वेश्चन को हम देख सकते हैं कि क्वेश्चन जो है, पेटी ऑफेंसेस आर दोज ऑफेंसेस फॉर विच मैक्सिमम पनिशमेंट अंडर आईपीसी और एनी अदर लॉ इज इंप्रिजनमेंट अप टू 3 इयर्स। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, यहां पर पिटी ऑफेंसेस आएगा। विच ऑफ द फॉर द ऑफेंसेस आर डिस्क्राइब्ड एज पिटी ऑफेंसेस अंडर द जेजे एक्ट, यहाँ पे पिटी ऑफेंसेस है। तो पेटी ऑफेंसेस का 3 साल तक के लिए जजमेंट में आपको फाइल आप दे सकते हैं, सॉरी वहां पे हीनियस ऑफेंसेस की जगह पिटी ऑफेंसेस आएगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक को करते हैं इनफैक्ट।
ठीक है. A is accused of a murder and is 17 years old. He has committed murder in broad daylight and with absolute brutality. His case will be decided by what authority is underlined in the passage above. तो ये यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है पैसेज के अंदर, जो अथॉरिटी है कौन सा मेंशन करेगी उसको एडल्ट की तरह ट्रीट करने के लिए, और वहां पर वो क्लियरली है दैट इट इज जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड विल डिसाइड वेदर द पर्सन बिटवीन 16 और 18 इयर्स ऑफ एज हैज कमिटेड द एक्ट इज अ चाइल्ड और एन एडल्ट. तो यहाँ पे डायरेक्टली ऑप्शन जो आपका बनता है वो जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड बनता है. ठीक है, अब हम नेक्स्ट केस पे चलते हैं जो कि आप जाता है आपका कॉन्ट्रैक्ट लॉ. इस पे रिलेटेड भी हम 2 क्वेश्चंस कर लेते हैं इस क्लास के अंदर. तो कॉन्ट्रैक्ट लॉ के अंदर देखिए कंपनसेशन मिलता था आपको और स्पेसिफिक परफॉर्मेंस भी कभी कभी मिल जाता था आपको. ठीक है, लेकिन अब स्पेसिफिक परफॉर्मेंस एक्ट जो है वो अलग से कर दिया गया है. तो कॉन्ट्रैक्ट लॉ के अंदर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस को लेके काफी सारी अमेंडमेंट्स हुई हैं, और काफी जिसे कह सकते हैं आपकी स्पेसिफिक परफॉर्मेंस में जो अमेंडमेंट्स आई हैं उसके ऊपर ये क्वेश्चन है. ठीक है, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस होती है कि मान लीजिए आपको अगर आपने ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया तो आपको बोला जाएगा कि नहीं आप ये कॉन्ट्रैक्ट करो क्योंकि आपने इसके पैसे दिए थे या आपने इसका सामान दिया था. तो इस तरीके से स्पेसिफिक परफॉर्मेंस होता है कि आपको ये काम स्पेसिफिक है, ये करना ही पड़ेगा, तो उसके ऊपर ये पैसेज बेस्ड है. डिस्क्रिशनरी का मतलब है एट द विल ऑफ द जज. सो इट्स नाउ मोर अ डिस्क्रिशनरी रूल, इट हैज नाउ बिकम अ मैंडेटरी रूल ऑफ प्रैक्टिस. तो हम इस पर सिर्फ 2 क्वेश्चन और करेंगे और उसके बाद हम मीटिंग को लेस्ट करेंगे. कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर का रूल इसमें नहीं लगेगा. इंजेक्शन अगेंस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में तब तक नहीं लगेंगे जब तक डिले ना हो जाए. ठीक है, सो ये सेक्शन 20A के अंदर आता है. तो और जो भी सूट है उसका टाइम लिमिट यहाँ पे दिया हुआ है. अब यहाँ पे देखिए डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, रमेश फाइल्स अ सूट अंडर द न्यू अमेंडमेंट एक्ट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस एंड हिज डिसीजन इज नॉट गिवन इन अ टाइम फ्रेम ऑफ 2 years. Is this ground for appeal in the High Court for miscarriage of justice valid? तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन तो है valid, invalid, either of the above, none of the above. देखिए इसमें डायरेक्ट क्वेश्चन है valid, because suit filed under this act shall be disposed within a period of 12 months or maximum time 6 months हो सकता है, पर इसको टाइम दिया गया 2 years का जो कि 18 months को प्रिस्क्राइब लिमिट से क्रॉस कर जाता है. तो yes, he has a ground for appeal in the case. ठीक है, अब ये देखिए इसका आंसर यही है, 2 years is the time limit mentioned in the Bail Act and the lower court has not performed its duty well. अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे. District of Ludhiana has refused relief of specific performance of the contract to one of its litigants, Lakbir Singh. Lakbir Singh ने फाइल की अपील and High Court ने overturn कर दिया decision of the lower court and specific performance grant किया. तो as a Supreme Court judge आपको decide करना है कि क्या decision valid है eyes of law में. तो आंसर है वैलिड, इनवैलिड, आइदर ऑफ द अबव, नन ऑफ द अबव. सो देखिए इस केस के अंदर द आंसर इज वैलिड बिकॉज बाय द अमेंडमेंट एक्ट 2018 इट हैज बिकम अ मैंडेटरी रूल फॉर प्रैक्टिस टू प्रोवाइड स्पेसिफिक परफॉर्मेंस एज अ रेमेडी टू द एग्रीव पार्टी टू द कॉन्ट्रैक्ट. हेंस ऑप्शन ए इज द राइट आंसर. सो ये आपके कुछ क्वेश्चन थे. ऐसे कुछ क्वेश्चन के साथ मैं डेली या ऑल्टरनेट डे पर आने की कोशिश करूंगा टिल द टाइम फ्लैट एग्जाम इज कंडक्टेड. एंड आई एम होपफुल कि जो पैसेजेस हम लोग कर रहे हैं राम मंदिर पे हों, चाहे पद्मनाभ स्वामी जजमेंट पे हो, चाहे प्राइवेसी पे हो, चाहे फंडामेंटल राइट्स पे हो, वो आपको पेपर में भी आए और आप लोग उससे
बेनिफिट ले सके. दिस इज रोहित शर्मा. थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग विद अस एट smartcredit.com. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू.